गाइस एंड वेलकम बैक इन माय न्यू व्लॉग। सो गाइस आज का जो पूरा व्लॉग है वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग व्लॉग होने वाला है। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो गाइस फाइनली मेन बात पे आते हैं कि भाई जो कल की मॉर्निंग की राइड होने वाली है वो मेरी ड्रीम राइड है, लेकिन कुछ ना कुछ रीज़न से वो पोस्टपोन होती जा रही थी। लेकिन अभी फाइनली वो टाइम आ चुका है कि मैं इस राइड को कंटिन्यू करूँ। सो हाँ गाइस, और ये राइड मैं करने वाला हूँ 10 किलोमीटर जाने का और 10 किलोमीटर आने का, और टोटल 20 किलोमीटर्स होते हैं। लेकिन वो राइड मैं करने वाला हूँ साइकिल से। हाँ जी हाँ दोस्तों, मैं वो राइड करने वाला हूँ साइकिल से। सो वो गाइस आपको मैं दिखाता हूँ, और वो प्लेस जहाँ जाने वाला हूँ वो पूरी प्लेस जंगल के बीच में है, तो भी आपको दिखाता हूँ। तो व्लॉग में आखिर तक बने रहेगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो अब इस व्लॉग को कंटिन्यू करता हूँ कल मॉर्निंग से, यानी कि कल सुबह से। तो चलिए अब सीधा मिलते हैं कल मॉर्निंग को। Tomorrow. अभी जो है वो 5:30 बज चुके हैं, यानी कि मॉर्निंग के 5:30। और अभी मैं जो टाइम है वो डिपार्चर का तो हो चुका है, तो अभी निकलते हैं। तो आखिर में जो बने रहेगा और जो भी होता है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। चलिए अभी जैसा कि मैंने आपको कहा था कि 5:30 को डिपार्चर होने वाला हूँ। अभी 5:30 हो चुके हैं तो निकल जाऊँ। और अभी मैं रोड पर भी हूँ, लेकिन अभी जो मॉर्निंग का टाइम है तो मैं आपको कुछ दिखा तो नहीं सकता, लेकिन जैसे ही कुछ अच्छा दिखता है तो मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए अभी एक ब्रेक लेना था इसलिए रुके हैं ब्रेक के लिए। लेकिन जिस जगह पे मैं आया हूँ वो है गिरनार का जंगल। तो गाइस आपको पता ही होगा कि नेचुरल ब्यूटी यानी गिरनार, वो भी गुजरात में। तो अभी मैं इधर के जो सिनेमेटिक शॉट्स है वो आपको दिखाता हूँ। चलिए I'm standing right here, eyes peer with my mind clear. Never look rear, only up, never down, off the ground. मैंने आपको कहा था कि मैं साइकिल लेके 10 किलोमीटर जंगल के बीच में आने वाला हूँ। आप दोनों तरफ देख सकते हो, पूरी बाजू जंगल है और मैं आ चुका हूँ। और ये प्लेस अगर आपको पता नहीं है तो मैं आपको कहता हूँ ये भवनाथ है। तो अभी आखिर तक व्लॉग में बने रहेगा, क्योंकि व्लॉग में बहुत ही सारा फन होने वाला है। तो चलिए चलते हैं। तो गाइस अभी हम दूसरे पॉइंट पे आ चुके हैं, जो कि पूरी तरह से नेचुरल है और बहुत ही सारा फन कर रहा हूँ, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है। तो अभी आपको इधर का सिनेमेटिक शॉट्स और बाकी सब भी चीज़ आपको दिखाता हूँ। चलिए Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. I'm standing right here, eyes peer with my mind clear. Never look rear, only up, never down, off the ground till I'm found. Hear the sound, listen to me now, as the beat pounds. Every ounce of my effort pouring out, so you never have a doubt. Do you like me now? Am I good enough now? Should I get more loud till you hear the fucking sound? Oh no, I'm losing my shit again, having to fit again. Man, I'm forgetting when I used to have some friends. I used to play pretend, we all grow up and then hating my phone and trends. I'm about to blow my head, nobody knows I'm dead. Fear I'm a ghost instead, think that I'm close, I get straight comatose in bed. Try to go slow with breath, breathe out my nose and head. Heart doesn't go the trend, faster it goes instead. One shot, that's all you got, take it right now, before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. अभी मैं उस जगह पे आ गया हूँ जहाँ के लिए निकलना था, जहाँ के लिए ड्रीम था। सो गाइज आप देख सकते हो मेरे पीछे भवनाथ टेम्पल, वहाँ तक की साइकिल लेके आया। और आपने अभी तक का व्लॉग देखा तो अभी एंजॉय की।
गाइस अभी मैं जिस जगह पर आया हूँ वो जगह है जहाँ पर भगवान स्वामीनारायण खुद ने इधर आकर स्नान किया था। और उस जगह पर अभी भी कई बार लोग कहते हैं कि भाई भगवान आते हैं, तो अभी आपको वो भी आपको दिखाता हूँ और इधर की पूरी लोकेशन चलिए। तो गाइस अभी मैं जिस जगह पर हूँ वो आप सोच नहीं सकते, इतनी अच्छी बेंच और सामने बहुत ही अच्छा व्यू। ऐसी मॉर्निंग अगर रोज़ मिल जाए तो क्या ही कहना। अभी आपको मैं इधर का व्यूज़ जो है वो दिखाता हूँ, चलिए। Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. तो गाइस अभी एक टी ब्रेक के लिए रुके हैं, क्योंकि मॉर्निंग प्लस ऐसे व्यूज़ साथ में एक टी बहुत ही मज़ा आ गया है। चलिए अब मैं आपको टी के बाद No fear, I'm standing right here, eyes peer with my mind clear, never look rear, only up, never down, off the ground till I'm found, hear the sound, listen to me now, as the beat pounds, every ounce of my effort pouring out, so you never have a doubt, do you like me now, am I good enough now, should I get more loud, till you hear the fucking sound, oh no, I'm losing my shit again, having to fit again, man I'm forgetting when. सो जैसा कि गाइज आपने देखा कि मैंने अपनी ड्रीम राइड जो थी वो मैंने कंप्लीट की आज सुबह को, और अब मैं घर आ चुका हूँ। सो गाइज अगर आपको ये व्लॉग पसंद आया है, थोड़ा सा भी पसंद आया है, तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में बताइए आपको कौन सा पार्ट पसंद आया है। और अभी तक अगर आपने मेरे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो फेसबुक पेज को फॉलो कर दीजिए, जो कि डिस्क्रिप्शन में भी है, आपको आई बटन में भी मिल जाएगा और आप फेसबुक में डायरेक्टली भी सर्च कर सकते हो। अगर आपने मेरे फेसबुक ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो आप जल्दी से जाकर ज्वाइन कर दीजिए, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। और अगर गाइस आपको ये व्लॉग का थोड़ा सा भी और कौन सा भी पार्ट आपको पसंद आया है उसको आप कमेंट में आप मुझे बताइए, और अगर आपको इस टाइप के वो व्लॉग पसंद है तो वो भी आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। तो अब इस तक आप अगर आपने अभी तक का वीडियो एंजॉय किया है तो वीडियो को भूला भी ना, एक बार लाइक करना मत भूलिएगा। तो अभी मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।